तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये है जी नाज़रीन वो मोड़ जहाँ से ट्रक ओवर स्पीड की वजह से आके यहाँ पे इसका एक्सीडेंट हुआ है। ये आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे तकरीबन हर साल ओवर स्पीडिंग की वजह से एक्सीडेंट होते रहते हैं। ये आप देख सकते हैं ये जगह जी, फिर भी ये बच गया है। ये आके दीवार के साथ लगने के बाद यहाँ की इसकी एक्सीडेंट हुई है। ये आप देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं नाजरीन, ये यहाँ के वॉलंटियर्स जो हर साल अपनी खिदमत सर अंजाम देते हैं। तो ये देख सकते हैं नाजरीन, ये वो रोड है जहाँ से पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ हुसैनी गोजाल।